हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube चैनल स्टडी मोशन में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं डी के साइलेंट के बारे में। फ्रेंड्स, इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा है सी के साउंड और सी के साइलेंट के बारे में। ए और बी के भी साउंड और साइलेंट के बारे में हमने पढ़ा है, जिसका आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप उसे चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए पढ़ते हैं। क्या हो गया सर? एडमिशन लेना था इंजीनियरिंग कॉलेज में। आप तो 12th बढ़िया नंबर से पास करा दिए, लेकिन सर इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन नहीं हो पा रहा, पैसा भी बाधा है सर। तो इतनी सी बात है बस? जी सर। भाई, पैसा अब बाधा नहीं बनेगा। अब आप मनपसंद कोर्स कर सकते हैं। क्या बोले सर? जी हाँ, आपके शहर में खुल गया है आनंद कैरियर काउंसलर, जो आपके भविष्य के हमेशा साथ है, आपके करियर को हमेशा उज्जवल बनाएगा। वो आप उससे जाकर मिल सकते हैं, उससे सलाह ले सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आनंद कैरियर काउंसलर अब स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के तहत आपको हर एक मनपसंद आपको कोर्स करवाएगी। फ्रेंड्स, आपको बता दूं, इस कोर्स के तहत आपकी पढ़ाई, आपका खाना और आपके रहने का खर्चा उठाया जाएगा कम ब्याज दर पर। तो आज ही जाकर मिले आनंद कैरियर काउंसलर से, जिसका नंबर है 8340214747। प्लीज इसे आप नोट कर लें सर से, जिसका नंबर आपको डिस्प्ले भी हो रहा होगा अभी। तो प्लीज इसे कॉल करें और टेंशन मुक्त हो जाए अपने कोर्स को लेके। सर एक बात था सर, इसका एड्रेस क्या है सर? हमको वहाँ कैसे पहुँचेंगे सर? अपने फ्रेंड को बोलेंगे तो टोटल आपको एड्रेस आपको पर्चा में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, आपको डिस्क्रिप्शन में हर एक चीज आपको मिल जाएगा। इस नंबर पर बात करके भी आप हर एक चीज क्लियर कर सकते हैं। लग रहा है सर जी, अब हमारा सपना पूरा हो जाएगा, हम इंजीनियर बनेंगे। और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि आर्थिक तंगी से कमजोर हो चुके हैं। भेजेंगे सर। तो कर रहा था जी। हाँ जी सर, वो हमारा दोस्त जो सुरेश है। हाँ सर, वो इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन। बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होगा, पैसा बाधा ही नहीं बनेगी। जी सर, धन्यवाद सर मार्गदर्शन देने के लिए। सर हम आनंद काउंसलर को अभी फोन करके अभी सारे डिटेल्स ले लेते हैं। अब हमारे सपने हमेशा के लिए पूरे होंगे। तो आइए फ्रेंड्स, देखते हैं डी के साइलेंट को। तो फ्रेंड्स, अगर किसी वर्ड में डी के बाद अगर जी आता है, किसी वर्ड में डी के बाद अगर जी आता है, तो डी क्या होता है जी? डी साइलेंट होता है। फ्रेंड्स, अगर एग्जांपल के तौर पे लें तो एग्जांपल में आता है BRIDGE, ब्रिज। इसको हम ब्रिज पढ़ते हैं, ना कि ब्रिज, ऐसा नहीं पढ़ते हैं, ब्रिज पढ़ते हैं। तो ब्रिज में सोता है पूल। फ्रेंड्स, आते हैं अगला, तो बजट, BUDGET, डी के जस्ट बाद यहाँ जी आ रहा है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है जी? डी साइलेंट हो रहा है। तो बजट मींस बजट। यहाँ है हेज, HEDGE, यहाँ भी डी के जस्ट बाद जी आ रहा है, तो यहाँ भी डी साइलेंट है। फ्रिज, FRIDGE, यहाँ भी डी साइलेंट है। यहाँ एज, EDGE, यहाँ भी डी के जस्ट बाद जी आ रहा है, तो यहाँ भी डी क्या है? साइलेंट है। फ्रेंड्स, अगर मैं साउंड की बात करूं तो यह डी ड और द का साउंड करता है। डी किस चीज का साउंड करता है जी? ड और द का साउंड करता है। तो फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में हमने देखा डी के साइलेंट के बारे में। तो फ्रेंड्स, अगले लेक्चर में हम ई के बारे में पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को विजिट कर लें, एक बार देख लें उस चैनल को और देखें, इसमें हर तरह की वीडियो डाली जाती है, हर नई से नई चीज को अपडेट किया जाता है इस पर। फ्रेंड्स, अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपको नौकरी की भी तलाश होगी, तो इस पर नई नई वैकेंसियां भी बताई जाती है और हर सुबह करंट अफेयर भी डाला जाता है। तो फ्रेंड्स, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शेयर कर दें फ्रेंड्स के साथ। थैंक यू।